बोलो 30 रुपये, 40 रुपये, 40 रुपये, 40 रुपये, 25 मांगे तो आता भाई 40 ही मांगे तो 40। बोलो 40 रुपये, खाली 40 रुपये, खाली 40 रुपये, 40 रुपये, 40 रुपये, 40 रुपये करो जी। बोलो ये बोलो, बोलो 40 रुपये, 50 रुपये, 55 रुपये, 55 रुपये, 55 रुपये, 55 रुपये, 55 रुपये, 55 रुपये, 56 रुपये, 56 रुपये, 56 रुपये, 56 रुपये करो जी भैया को। बोलो ये बोलो, बोलो 50 रुपये, 55 रुपये, 60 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 रुपये जाने भाई 60 रुपये, 60 रुपये करो जी। वसीम एक सिंगल बोलो, बोलो 10 रुपये, 20 रुपये, 20 रुपये, 25 रुपये, 25 रुपये, 30 रुपये, 30 रुपये, 30 रुपये, 31 रुपये, 31 रुपये करो जी। ये लगा पका नहीं ए मंगो जी, मंगो भाई, मंगो कौन मांगते हो बोला, बोलो कल तक कुछ माल है देखो। बोलो 60 रुपये, 65 रुपये, कौन मांगते हो उसे पूरे देख छोड़ दूंगा मैं। 70 रुपये, 70 रुपये, 70 रुपये, खाली 70 रुपये, खाली 70 रुपये, बोलो भाई 75 रुपये, 75 रुपये, 75 रुपये, 75 रुपये, खाली खाली 75 रुपये, 75 रुपये करो जी। 80 रुपये बाटा बाटी, बाटा बाटी, दो दो कर 60 रुपये, 70 रुपये, 70 रुपये, 75 रुपये, 75 रुपये करो जी। 80 ये भी चार ये माल भारी है। 65 रुपये, 70 रुपये, 70 रुपये, 70 रुपये करो जी। तुम्हारे मुझे भाई 50 रुपये, 50 रुपये, 50 रुपये करो जी। और वो सिंगल काटना क्या सिर्फ सिंगल काटो। बोलो बोलो, बोलो 40 रुपये, 40 रुपये, 50 रुपये, 60 रुपये, 60 रुपये करो जी। मशीन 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 है बड़ी मशीन। बोलो बोलो 20 रुपये, 30 रुपये, 35 रुपये, 35 रुपये, 35 रुपये, 35 रुपये, 40 रुपये, 45 रुपये, 45 रुपये, 45 रुपये, 45 रुपये करो जी। दो लगाओ, इनको पूछो जी, इनको पूछ को लो। वो सिंगल है, मंग को लो। हेलो ये सिंगल है रुपये। बोलो 30 रुपये, 35 रुपये, 35 रुपये, 40 रुपये, 45 रुपये करो जी भैया को। बोलो एक सिंगल बोलो, गरीब है लिख जा भाई, भीखी ठहरे। बोलो बोलो 50 रुपये, 55 रुपये, 55 रुपये, 25 रुपये, कड़क है माल 55 रुपये, 25 रुपये, 25 रुपये। हरियाणा पर अच्छा है वो 25 रुपये, बात अच्छा है, खराब माल ले 60 25 रुपये, 55 रुपये, 55 रुपये करो जी। बोलो ये 5 रुपये, 6 रुपये बोलो, ये बोलो माल अच्छा, माल अच्छा। बोलो 50 रुपये, 60 रुपये, 60 रुपये, खाली 60 रुपये, खाली 60 रुपये, खाली 60 रुपये, 65 रुपये, 65 रुपये, 70 रुपये, 70 रुपये करो जी। हरियाणा पर 50 रुपये, खाली 20 रुपये, खाली 20 रुपये, खाली 20 रुपये। हमारी का क्या है ये बोलो भाई, ये आता मुझे होना 30 रुपये, खाली 30 रुपये, खाली 30 रुपये, 35 रुपये, 35 रुपये,
25 रुपये 25 रुपये करो जी 120 रुपये 150 रुपये ये 200 300 करो